थैंक्स फॉर ट्यूनिंग इनटू माय बॉलीवुड बॉडी। मैं आपका होस्ट सनी। सुख जी की हाल चाल? ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਬਸ ਚਾਲ? ਜੀ। ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਾਫੀ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਓ ਸੌਰੀ How about that? ਸੌਰੀ ਜੀ ਸੌਰੀ Oh, I love me, you love me, we're a happy family. So आज हम आपके साथ एक्सरसाइज शेयर करेंगे। It targets, पाजी माड़ा जा कैमरा इधर मारो। It targets this. अब चक्कर क्या है हमारी लेडीज़ में, स्पेशली इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, साउथ एशियन लेडीज़ में ना, हमारे प्रेगनेंसी के बाद हमारे हिप्स बहुत भारी हो जाते हैं। यहाँ पे हम कहते खाते पीते घर के लगते हैं। सो आई डोंट वांट टू से मोटा, बट खाते पीते घर के लगते हैं। सो हाउ यू कैन टारगेट दिस एरिया। अगर आपको कोई कहता हो यार ये एक्सरसाइज करो, आपको कॉल आती ओए ओए सुखी तू एकदा जी एक्सरसाइज कर, मैं वो कुड़ी ने देखिया उन्हें कर हाय रब्बा इन्नी सोहनी हो गई, और तो हरबल बुल खाती होनी, इदा नहीं कोई आराम ना करता। बट देयर सर्टेन कॉन्सेप्ट क्या है मसल बिल्डिंग का, कि जब आप इस एरिया को टारगेट करोगे, अंदर जो मसल है आप उन्हें एक्टिवेट करोगे। जब मसल एक्टिवेट होंगे, ये आपके मसल हैं, जब उसको टूटते हैं अंदर मसल, आप उनको प्रोटीन देते हो, वो डेवलप होते हैं। जब वो ग्रो होंगे, आप उनको खाना नहीं दे रहे, वो आपको फैट को खाने लग जाएंगे। फैट पोला होगा, हल्का होगा, फैट उड़ जाएगा ओवरऑल। लेकिन ये नहीं है कि खाली यहाँ पे लगाने से आपकी यू विल गो इन, नो, काफ़ी टाइम लगता है। जैसे चौड़ा करने में टाइम लगा है, उस तरह अंदर जाने में भी से टाइम लगेगा। एंड आई नॉर्मली से कि अगर आपको 10 साल लगे हैं खाते पीते घर का बनने में, तो आपको कम से कम 10 महीने चाहिए दोबारा खाते पीते घर का बनने में। सो लेट्स स्टार्ट ऑफ। कौन सी एक्सरसाइज हम करेंगे अब? ये चक्री है, दिस इज कॉल्ड जट अप्रूव्ड एक्सरसाइज। ये यू वोंट रियली फाइंड इट इन I won't say any channel, there might be a lot of channels who would share it, but हम अपने जिम में खुद तजर्बे करके एक्सरसाइजेस बनाते हैं। So सुखी जी, I want you to come on your गोडे and on your hands, so you have to become like a dog, okay? So एक्सरसाइज असल में इसे कहते हैं bird dog, लेकिन उसके अंदर से ही हमने एक और एक्सरसाइज निकाली है। So you become a dog pose, ठीक है? अब आपने क्या करना है, अपने प्रिंसिपल नंबर 1, अपना सर सीधा रखना है, सॉरी, ओके, बैक स्ट्रेट है, लिफ्ट वन लेग अप, स्ट्रेट। अब आपने अपना कोर जो है, अपना ये एरिया स्टेबलाइज रखना है और टाइट रखना है, ठीक है? अब उसके बाद अपने पैर को सीधा रखना है और अपने रोटेट करना शुरू करना है बाहर को। किया जितना, ओके, बाजू सीधी सामने, ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਕੰਮ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਮਾਡਲ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗੁੱਸਾ ਚੜਾ ਦਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਨਾਈਸ ਐਂਡ ਸਲੋ and perfect. Okay, give me about 10 of those without moving your body. Here you go. 3, 4, where do you feel it? On the side. Perfect. 5, good job here. 6, आपने ये मेक श्योर रखना है कि आपकी जो बॉडी है ना, वो कुड़ुंज मुड़ुंज ना हो, यानी कभी कोई इधर जा रहा है इधर कुड़ुंज मुड़ुंज करे। सुखी जी थोड़ा अपनी बॉडी में कुड़ुंज मुड़ुंज, या डोंट, ओह क्या बात है यार, क्या बात है। नाइस एंड स्लो, डू इट अगेन, परफेक्ट। दिस इज ग्रेट वे टू शो आपने अपनी बॉडी को कुड़ुंज मुड़ुंज नहीं करना। एंड नाइस एंड स्लो, सी यूर ओनली टारगेट, डू यू फील इट हियर? Yeah. Okay, you're only gonna feel it here. So do about 10 of those, और जितना आप स्लो जाएंगे, watch this. You wanna see सुखी जी cry? Watch this. 1, 2, 3, 4, 5, 6. बस that's what I meant. So जितना आप स्लो जाएंगे उतना आपको फील होगा। I would recommend जब टांग बाहर लेके जाते हैं, 1 रेपिटेशन उसका बनाए। So do about 10 repetitions. फिर गोडा एला रख के दूजी लत नू 10 रेपिटेशन उधर के, 1 सेट इस तरह बना लें। 4 से 6 सेट, वेरी गुड। अगर आप डिफरेंट एक्सरसाइजेस के बीच में इस तरह की डालेंगे, इस एक्सरसाइज को हम कहते हैं स्टैटिक डॉग रोटेट। स्टैटिक डॉग रोटेट, आई नो ये गोरिया ने स्टैटिक मीन जम्मिया, डॉग मीन्स कुत्ता, रोटेट मीन घूमण वाला। सो जम्मिया घूमण वाला कुत्ता, दैट्स एग्जैक्टली इसका मतलब पंजाबी में बनता है, बट द एक्सरसाइज इज कॉल्ड स्टैटिक डॉग रोटेट। वेरी ग्रेट एक्सरसाइज आपके साइड को टारगेट करने के लिए, आपके बट को टारगेट करने के लिए। 4 से 6 सेट, 10, 12 to 15 रेपिटेशंस, ग्रेट एक्सरसाइज। बस ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਹੀ सारा कुछ बना लेना, बस जोश आ गया सी। मेक श्योर गाइस YouTube के ऊपर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, माय बॉलीवुड बॉडी, फॉलो अस ऑन फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड ट्विटर। सुखी जी, oh, is my arm bigger than your arm? I have nothing, never mind.